तो कि इसी पॉइंट से किया जाता है। अब इसके अलावा यहाँ पर देखिए एक पॉइंट और बनाया जिसमें लिखा हमने UVW और 3 तार निकाले हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर ये नीचे वाला पॉइंट है जिसमें से 3 तार निकाले हैं UVW का, जो कि हमारा कंप्रेसर मोटर के तीनों पॉइंट में जाता है। तो ये वाला पॉइंट तो हमारा हो गया कि पीसीबी का हमने बेसिक पीछे से समझ लिया। अच्छा, अब देखिए ये जो कंप्रेसर मोटर है इसको हम वापस से इसमें लगा देते हैं, जो कि इसका UVW का पॉइंट है। इसको हम लगा करके इसमें सेट कर देते हैं और जो इसका कवर है इसको भी लगा देते हैं। अभी हम टाइट कर देंगे इसको। इसके अलावा हम चलिए आगे से फ्रिज को दिखाते हैं आपको। अब देखिए इसके अंदर बहुत सारे जो सेंसर हमने बताया वो सेंसर लगे कहाँ हैं वो दिखाते हैं। इधर से दिखाते हैं आपको, ऐसा करिए इधर से ही आ जाइए। तो एक बार इस साइड से दिखाते हैं। ये जो हमारी फ्रिज है इसके अंदर सबसे पहले जब हम ऊपर वाले डोर को खोलते हैं तो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देता है। मेन कलाकारी या मेन सब कुछ यहीं पे है, फ्रिज बिल्कुल नहीं है।